हेलो दोस्तों, सीता की कहानी में आप सभी का स्वागत है। और यहाँ पर राम पता नहीं कहाँ पर जा रहा होता है। चलिए जानते हैं आज की कहानी में क्या होता है। अरे बाप रे बाप, यहाँ का रास्ता कितना उबाड़ खबाड़ है। अरे वाह, ये क्या, ये तो रमेश की फसल लगती है। कितनी बड़ी बड़ी हो गई है रमेश की फसल भी। लगता है इस बार काफी महंगी बिक जाएगी। चलो अच्छा ही है, सबकी फसल अच्छे से हो जाए। चलो चलो मैं भी जाता हूँ अपने खेतों में। अरे आज तो मुझे ढेर सारा काम है। सीता जी के बिना ही मुझे सारा अकेले करना पड़ेगा वो काम। तो वैसे सीता जी इसमें कुछ कर भी नहीं सकती है। चलो चलो मैं जल्दी जल्दी से जाता हूँ। ये कितना उबाड़ खबाड़ रास्ता हैगा यहाँ का। हे भगवान, पता नहीं क्या होगा। मेरे खेतों में तो पानी ही नहीं पहुँचा, कितने दिन हो गए हैं। पानी का सारा सिस्टम ही बेकार हो रहा है। चलो जाकर आज तो ये सारा सिस्टम ही ठीक करवाऊंगा। राम ऐसा कहते हुए अपने खेतों में जाने लगता है। अरे आज तो मेरा ट्रैक्टर भी खराब ही हो गया, वरना मैं ट्रैक्टर पर ही आ जाता जल्दी जल्दी। कितनी दूर से पैदल चलकर आ रहा हूँ। अरे ये क्या, ये किसकी फसल है? अरे हाँ, ये तो मूंजी की पौध लगती है। चलो चलो जाता हूँ आगे। लगता है ये कलवा की है। चलो चलो जाता हूँ आगे। हाँ हाँ, अरे चलो चलो मैं भी पहुँच गया। अरे ये जेसीबी वाला कहाँ पर रह गया? उसने मुझे कॉल किया था कि वो तो पहुँच गया है खेतों में। अरे कहाँ रह गया जेसीबी वाला, कब आएगा? इतना काम बाकी पड़ा है। तो चलो देखता हूँ कहाँ पर रह गया है जेसीबी वाला। आने दो, बताता हूँ उसे अच्छे से। और इधर से जेसीबी वाला आ रहा होता है। इतनी ज्यादा दूरी पर है इनका खेत, तो चलो चलो जल्दी से जाता हूँ। अरे कितनी ज्यादा दूरी पर है इन लोगों का खेत। चलो चलो जल्दी से जाता हूँ, पता नहीं कहाँ पर है इनका खेत। तो हाँ, अरे लगता है यही वो खेत है। चलो चलो पूछ लेता हूँ ये आदमी से। अरे कौन आया? अरे ये तो जेसीबी वाला है। अरे भाई इधर इधर, कहाँ पर देख रहे हो? अरे इधर देखो इधर। अरे अच्छा अच्छा ठीक है भाई, यहाँ पर है क्या आप? अब ये बताइए कहाँ पर कुआं निकालना है, जल्दी से आ जाइए। अरे हाँ हाँ जेसीबी वाले, आ रहा हूँ। कितना टाइम लगा दिया तुमने, कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा था। अरे हाँ भाई, क्या करता, तुम्हारे खेत का रास्ता इतना लंबा जो था। अच्छा चलो, अब तुमने देर कर ही दिया था। मैं फटाफट से निशान लगा देता हूँ, यहीं पर कुआं निकालना है। अरे चलो फसल के पास में ही कुआं निकलवा लेता हूँ, जल्दी से पानी चला जाया करेगा, वरना मेरी सारी फसल सूख गई है। अरे हाँ हाँ, बस मुझे यहीं पर कुआं निकलवाना है, जितनी जगह मैं यहाँ पर निकाल रहा हूँ। अच्छा अच्छा, यहाँ पर कुआं निकालना है। अच्छा अच्छा चलो ठीक है, मैं यहीं पर कुआं निकाल देता हूँ फटाफट से। अरे भाई अच्छे से निकालना ये कुएं को, पानी निकल जाना चाहिए, ठीक है ना? अरे हाँ हाँ, मैं तो ये काम ही करता हूँ, जरूर पानी निकलेगा। और फिर यहाँ पर जेसीबी वाला जल्दी जल्दी से खुदाई करनी शुरू कर देता है। अरे चलो, काम तो अच्छे से हो रहा है वैसे। अरे चलो मैं जल्दी से जाती हूँ राम जी का खाना लेकर। गायों और बकरी को भी खेत में चरा कर ले आऊंगी। अरे शिवम बेटा चलो, तुम्हारे पापा का खाना देने के लिए जा रही हूँ। गैया बकरी चलो चलो, तुम लोग भी चलो, मेरे पीछे पीछे आ जाओ। अरे चलो, गैया बकरी भी आते ही रहेंगे। चलो चलो मैं भी जाती हूँ। और फिर यहाँ पर गैया और बकरी भी जाने लगते हैं। चलो चलो बकरी चलो चलो। और फिर यहाँ पर शिवम गैया बकरी को लेकर जाने लगता है। अरे वाह वाह वाह, ये क्या, पानी तो सच में निकल आया। अरे वाह जेसीबी वाले, तुम्हारा शुक्रिया, तुमने तो मेरे खेतों में पानी निकाल दिया। अरे हाँ हाँ भाई, मैंने तुमसे क्या कहा था, खेतों में पानी जरूर आएगा। ये देखो तुम्हारा कुआं तैयार है। अरे हाँ हाँ, तुम्हारा शुक्रिया जेसीबी वाले। अच्छा ये बताओ तुम्हारे कितने पैसे बने? अरे तुम्हें बताया तो था मैंने पहले ही, मैं 500 रुपए में कुआं खोदता हूँ खेतों में। अच्छा चलो, मैं तुम्हें 500 रुपए दे दूंगा। ठीक है भाई। फिर जेसीबी वाला वहां से चला जाता है। हाँ हाँ, अरे अरे वाह, ये क्या, कुआं निकल आया क्या? अरे वाह राम जी, ये क्या, यहाँ पर तो कुआं निकल आया। अरे हाँ हाँ सीता जी, ये देखिए 500 रुपए में कितना बढ़िया कुआं निकला है, और खेतों में पानी अच्छे से जा भी रहा है। हाँ राम जी, चलो अच्छा है, मजा आ गया। अच्छा चलिए, ये देखिए मैं आपके लिए खाना लेकर आई हूँ, आप खाना खा लीजिए, तब तक मैं गैया और बकरी को चरा लेती हूँ।
अरे चलो मैं खाना खा लेता हूँ। अरे ये क्या, लगता है गायों और बकरी को तो प्यास लगी है। मुझे इन दोनों को पानी पिलवा देना चाहिए। मैं एक काम करती हूँ, जल्दी से कुएं से पानी निकाल कर दोनों को पिला देती हूँ। चलो चलो जल्दी से पानी निकालती हूँ। अरे वाह, पानी निकल आया। चलो अब जल्दी से गैया और बकरी को दे देती हूँ। ये लो गैया बकरी, पानी पियो। चलो गायों और बकरी दोनों अब जल्दी से अपना अपना खाना चढ़ लो। चलो। और फिर यहाँ पर गायों और बकरी दोनों अपना अपना खाना पीना करने लगती हैं। दोस्तों, आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब। थैंक यू फॉर वॉचिंग।